बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद ज़ुबैर ख़ान और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल छच के रंग। खुश आमदीद कहते हैं दोस्तों आपको अपने चैनल में। और गोंदल मंडी का खूबसूरत व्यू लिए हुए हाजिर हैं आपकी खिदमत में। गायों वाली साइड पर हाजिर हैं हस्ब मामूल। आपको पता है वक्तन फ़वक्तन मेरी वीडियोस आती रहती है। लोकेशन वाइज गोंदल मंडी ज़िला अटक के मकाम पर लगती है हर पीर वाले दिन। ठीक है, तो इंशाल्लाह दोस्तों मुकम्मल शौक करवाएंगे मुकम्मल। वीडियो को दोस्तों आप लाइक कर दिया करें, शेयर कर दिया करें, ठीक है, और ताकि आपको मंडी के हवाले से ताज़ा इंफॉर्मेशन रेट्स के हवाले से मुकम्मल आगाही मिलती रहा करे। खुश रहें, शुक्रिया। आगाज़ करते हैं वीडियो का। तो ये गबन गाय मुझे लग रही है, ठीक है जी, जर्सी क्रॉस में है। खान भाई कितने दिन लेती है? यहाँ से आपको दिखाते हैं, भाई मौजूद हैं, भाई से पूछते हैं तकरीबन कितने दिन है भाई? 10 दिन लेती है। मुंह से कितनी है? पूरी है अभी, पूरी है जी मुंह से, ठीक है। 10 दिन लेती है। यहाँ से देख सकते हैं हवाना आपको मेरी कोशिश होती है हर तरीके से आपको, ठीक है। बैक अडर कैपेसिटी यहाँ से देख सकते हैं, थन ऑलरेडी मुझे क्लियर लग रहे हैं, ठीक है। बाकी जानवर आपके सामने है, जर्सी क्रॉस में है, ठीक है। पुट्ठे से बिल्कुल बिल्कुल रेडी है। यहाँ से भी दोस्तों पुट्ठों से भी पता चल जाता है जानवर का। तो बाकी रेट क्या बोलते हैं खान भाई? अच्छी सी बात, प्यारी सी बात। 3,30,000 फाइनल इरादा है इंशाल्लाह। 3 लाख भाई बोल रहे हैं। अच्छा बताता चलो, बार्गेनिंग होती है, ठीक है, मुकम्मल रेट नहीं होते। 3 में भी अगर आप अच्छी बार्गेनिंग करें, भाई की समझ में भी हुई, तो कुछ ना कुछ छूट हो जाती है, ठीक है। 3 भी फाइनल नहीं होता, ठीक है। तो ये वाली अगली दिखाते हैं, बिल्कुल ताज़ी सुई है, जर्सी बछड़ी मादी है नर है, जर्सी बछड़ा है जी, खूबसूरत और जर्सी गाय है। क्या हाल है भाई, ठीक हो, खैरियत है? बहुत शुक्रिया। ये देखें यहाँ से दोस्तों आपको चलाकर, ये दोस्तों यहाँ से आपको दिखाते हैं, जर्सी है जी, ठीक है। ये जर्सी ब्रीड होती है, ठीक है, प्योर जर्सी है, ठीक है। यहाँ से आप देख सकते हैं, चेहरे से देख सकते हैं, लुक देख सकते हैं, काली दुम, ठीक है जी, बड़ी बड़ी आंखें, छोटे छोटे कान। ये होती है जर्सी की निशानी दोस्तों, ठीक है। आपको साथ साथ ये भी बताता हूँ, रंगत इसकी बिल्कुल गंदमी रंग की, यहाँ से आप देख सकते हैं ब्राउन होती है। अच्छा मुंह से कितनी है खान भाई ये वाली? 6 दांत है, बिल्कुल जवान है, ठीक है। चलाकर आपको दिखा देते हैं, हवाना देख सकते हैं, जानवर अच्छा है जी और बड़े खूबसूरत माशाल्लाह, हवाना भी खूबसूरत है। कितने दिन हुए इसको सुए हुए खान भाई? 3 दिन। कितना बोला दूध कर रही है जी? 15 kg लग रहा है जी, लग रहा है, ठीक है। यहाँ से भी आपको दिखाता हूँ, लग रहा है, इसमें कोई शक नहीं। 2 टाइम का ये करीब तरीन लग रहा है। बाकी डिमांड कितनी है इसकी? 4,20 फाइनल इरादा? 380, ठीक है। जानवर अच्छा है। बाकी देखिए आपको बता दूं दोस्तों, नस्ल के पैसे होते हैं, ठीक है, जानवर की ब्रीड के पैसे होते हैं, ठीक है। ये देख सकते हैं जी, ठीक है, इस तरह के जानवर हैं तो ये डिमांड तो इतनी होती है, ठीक है। बाकी वीडियो पूरी देखा करें ताकि आपको मुकम्मल इन्फॉर्मेशन मिलती रहा करे दोस्तों, रेट के हवाले से क्या रेट चल रहे हैं, उतार चढ़ाव क्या चल रहा है, ठीक है। जानवर दोनों अच्छे हैं माशाल्लाह, ठीक है। बाकी रेट चले, मोबाइल हो चुके हैं, मोबाइल नंबर भाई से लेते हैं। मोबाइल नंबर खान भाई? 0345 02140 70। कहाँ से हैं भाई? मर्दान से, ठीक है। ये वाली और एक मुझे चले चोलिस्तानी गाय नज़र आ रही है, ठीक है, इसको भी कवर कर देते हैं दोस्तों। ये वाली, ठीक है, चोलिस्तानी साहिवाल क्रॉस, ठीक है। यहाँ से भी आपको दिखाते हैं चोलिस्तानी। एक क्या बात है, इस ब्रीड की भी पता है आपको कि मुल्क की ब्रीड होती है, बिल्कुल अच्छी खूबसूरत लुक है, ठीक है। यहाँ से कितने बच्चा मादी है जी, ठीक है। ये साहिवाल है बछड़ी, ठीक है। बाकी कितने दिन हुए सुए हुए? 15 दिन हुए हैं। अच्छा 2 टाइम कितना दूध दे रही है? 12 लीटर। और मुंह से कितनी है? मुंह से 4 दांत है। 4 दांत मीनिंग जवान वैड होती है, ठीक है। यहाँ से भी आप देख सकते हैं, ठीक है। 10 से 12 लीटर पहले फर्स्ट टाइमर है जी, पहला वारा है जी, ठीक है। यहाँ से देख सकते हैं। बाकी डिमांड की आखने दोस्तों आपको रेट भी भाई से लेकर दे देते हैं जी। क्या डिमांड हो रही है इस गाय की? डिमांड आखने हो जी 285 फाइनल इरादा इंशाल्लाह 70, ठीक है। चले इसमें 270 में हो जाएगी, कुछ कमी बेशी चले इसमें भी हो जाएगी। बार्गेनिंग आपको पता होती रहती है। तो बाकी कॉन्टैक्ट नंबर आपको दे देते हैं जी। मोबाइल नंबर 0300 53 48 136। किधर से आए भाई? टैक्सला से। तो ये खूबसूरत गाय भाई के पास अवेलेबल है, लोकेशन टैक्सला माशाल्लाह, ठीक है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, मजीद आपको इंफॉर्मेशन देते हैं, ठीक है जी। तो ये दिखाते हैं जी, चोलिस्तानी गाय है, साथ इसके माती है, ठीक है। यहाँ से आपको चला कर दिखा रहे हैं। अच्छा खूबसूरत हवाना है दोस्तों, ताज़ी सुई हुई है, ठीक है। यहाँ से भी देख सकते हैं, सर से मुनी है। अच्छा 2 टाइम कितना दूध देनी पिए? 8 शेर,
8 किलो भाई बता रहे हैं 2 टाइम का। दंदो कितनी है जी? मुंह से 6 दांत है दोस्तों, यहाँ से देख सकते हैं। डिमांड की आपने हो जी? 1 मिनट, हाँ जी 3.5 लाख। 3.5 लाख फाइनल इरादा कितना है इंशाल्लाह? हाँ 3.30, ठीक है 3,30,000 में ये वाली हो जाएगी। अगली आपको दिखाते हैं, ये वाली भी ताज़ी हुई है। बच्ची बच्चा बच्चा नारे जी था, ठीक है ये वाली गाय है दोस्तों, यहाँ से भी आप देख सकते हैं। अच्छा ये दंदो कितनी है? नस्ल फ्रीजन गाय है, ठीक है जी यहाँ से देख सकते हैं। अच्छा बच्चा है, 2 टाइम कितना दूध देनी पिए? 8 से रहे 2 टाइम का दोस्तों, 8 लीटर। और डिमांड की आपने अपनी हमारा यहाँ से भी दिखा सकते हैं। 2,90,000 इसकी डिमांड हो रही है दोस्तों, यहाँ से भी दिखा देता हूँ। मेरे हिसाब से ठीक है डिमांड, 10-20 ऊपर नीचे अगर कर लिए, 20 नीचे हो गए और बेहतर हो जाएगा, ठीक है 2,90,000। मोबाइल नंबर आपका 0300 18 0520 501 कॉन्टैक्ट नंबर है जी, ठीक है शुक्रिया। अगली गाय दिखाते हैं जी। क्या बात है माशाल्लाह, भाई चला कर दिखा रहे हैं। सर से जेन्युइन मोनी है, यहाँ से भी आप देख सकते हैं, ठीक है ये माशाल्लाह। दंदू कितनी है? अच्छा 6 और 4 के सेंटर में है अभी, यहाँ से देख सकते हैं। बाकी माशाल्लाह ये पाँव का इशू नहीं होता, ये घुंघरू शुंगरू डालते हैं तो थोड़ा सा गाय हिचकिचाती है उसके साथ। तो यहाँ से भी आपको दिखाते हैं। ताज़ी सुई है, बच्ची बच्चा लाल, साथ इसके मादी है जी दोस्तों। 2 टाइम कितना दूध करनी पिए? 12 से 13 लीटर 2 टाइम दोस्तों, 12 से 13 लीटर है, ठीक है 12 से 13 लीटर है जी, 2 टाइम का बता रहे हैं, ठीक है। और डिमांड की आपने हो जी? सोनी जी गाल अला 2,05,000 2,05,000, ठीक है 2,05,000 फाइनल है जी, ठीक है 2,05,000, ठीक है काफ़ी मुनासिब रेट है, ठीक है। बाकी मोबाइल नंबर मैं भाई का आपको दे देता हूँ। मोबाइल नंबर दो 0319 521 521 20 521 30 15 कॉन्टैक्ट नंबर है जी, ठीक है। ये यहाँ से भी दिखा देते हैं, चलें ये वाली गाय इनके पास अवेलेबल है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं जी। तो गबन जी, ये गबन गाय है जी, देसी क्रॉस में है, देसी क्रॉस है इसमें, देसी चोलिस्तानी क्रॉस है। दंदो कितनी है जी? चले मुंह से इनको नहीं पता। अच्छा डिमांड की आपने हो? क्या डिमांड है इसका? हाँ 2,40 फाइनल इरादा? फाइनल कितने तक हो जाएगी? 2,10,000, ठीक है। बाकी मोबाइल नंबर दोस्तों आपको दे देता हूँ। मोबाइल नंबर 0315 9110 620 कॉन्टैक्ट नंबर है जी, ठीक है। इस नंबर पर आप रब्ता रख सकते हैं, शुक्रिया। इसके साथ अगली दिखाते हैं। गबन है जी, फ्रीजन है जी, यहाँ से दिखा, नस्ल फ्रीजन गाय है जी, गबन है, तकरीबन 3-4 दिन की नहीं है। यहाँ से देख सकते हैं 4 से 5 दिन दोस्तों। दंदो कितनी है जी? मुंह से 4 दांत, बैड है। डिमांड की आखते हो जी? 6.5 लाख फाइनल इरादा? फाइनल इरादा चले कमी बेची हो जाएगी, ठीक है। मोबाइल नंबर? मोबाइल नहीं है, ठीक है। तो दोस्तों ठीक है, इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए चैनल पे जुड़े रहें। इसके साथ ही इजाज़त चाहते हैं, मिलेंगे एक दूसरी वीडियो में। यह देख सकते हैं जी गोंदल मंडी का खूबसूरत व्यू दोस्तों, आपके साथ शेयर करते रहते हैं। इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए दोस्तों चैनल पर जुड़े रहें, पेज पे जुड़े रहें, ताकि अच्छी अच्छी वीडियो आप तक मुसलसल पहुँची रहा करें। इसके साथ ही इजाज़त चाहते हैं, खुश रहें। अल्लाह हामी और नासिर।